are happy and doing revision for your exams. Let's today start worksheet. You have practice worksheet. Let's start the answers. Question 1. Take your practice worksheet in your hand. Question 1. Multiple choice questions MCQ. Which is the standard unit of capacity? You have three options: meter, gram and liter. Meter is the standard unit of length, gram is the standard unit of weight, and of course third one, liter, option C, is the standard unit of capacity. So write your answer or keep your answer, option C, liter. Now next, 1 kiloliter is equal to kilo liter. Kilo liter se liter matlab multiply by 1000, or liter se milliliter phir se multiply by 1000 matlab 1000 multiply by 1000 karenge. So kilo liter se liter jaane ke liye 1000 se multiply karna hota hai, phir liter se milliliter se. So 1 2 3 4 5 6 1 ke baad 6 times 0 1 2 3 4 5 6 That means option B, 10 lakh. Okay. Now next, 2 liter 400 ml. 2 liter and 400 ml. You can write 2400 ml. Option A. Okay. Now go for the fourth one. 68 liter minus 33 liter. 68 minus 33. So we got the answer 35, but ये हमें मिलेगा लीटर में. अब उसको हमें आंसर लिखना है अपना मिलीलीटर में. So हमें क्या करना पड़ेगा, 35 multiply by 1000, तब हमें मिलेंगे मिलीलीटर. So answer is 35,000 milliliter. Okay, आपको आंसर लिखना है. So option C, 35,000. Okay. Now, go for the fifth one. The same way, 36,000 plus 34,000, sorry, 36,000 milliliter plus 24,000 milliliter. So, 6 plus 4, 10, 1 carry over, 60. 60,000 milliliter. अब उसमें से मुझे लीटर में कन्वर्ट करना हो, तो 60,000 milliliter divided by 1000 milliliter, yeah. So, वो liter convert हो जाएगा 60 liter, okay? So, option B, 60, because answer हमें liter में लिखना है. Now, go for next question. What will be the next leap year? आपको option दिया है, एक एक leap year check करो. Next leap year, जो 2024 is a leap year, yes. Because 24 को 4 से divide करोगे, तो 0 remainder आएगा, so it is leap year. अब देखो, 2020 is also leap year, but वो चला गया है, previous नहीं है, अब next मतलब अब जो आएगा, so we can write option A, 2024, okay? Now go for the seventh one. A clock shows 10:55. The time is nearly 10:55. मतलब 11 o'clock में 5 minutes बाकी है. Nearly 11. So option C, 11. Next question is question number 8. A clock shows 6:40. 30 minutes से ऊपर है, 40 minutes हो चुकी है, तो 6 o'clock के बदले हम लिखेंगे 7 o'clock. The time is nearly 7 o'clock. Okay. Now next, 9th one. If a clock shows 2:55, यदि clock में 2:55 timing बता रहा है, तो the hour hand between, hour hand किसके और किसके बीच में होगी? Of course 2 and 3. Option A, 2 and 3. Okay? Now, 10th one. Rupees और पैसे के related chapters आया, chapter number 5, money. Let's start करते हैं. 36,904 पैसे is equal to. We know that पैसे हमेशा 2 digit में होते हैं. जब उसको रुपीस में convert करते हैं, तो last 2 digit से पहले decimal point रखना होता है. So
04 रुपीस का आगे आरएस लिखा हुआ ही है. नाउ नेक्स्ट वन, इलेवेंथ वन, रुपीस 12.80 इज इक्वल टू, वी हैव ऑप्शन ए 120 तो होगा नहीं, 12 रुपीस है मतलब 12 के पॉइंट होगा, और 80 पैसे तो 08 लिख नहीं सकते क्योंकि 08 का मतलब होता है 8 पैसे. सो वी कैन राइट ऑप्शन सी 12.8. ओके, नाउ नेक्स्ट वन, हाउ मेनी नोट्स ऑफ रुपीस 50 मेक 600. 50-50 की इतनी नोट्स होगी तो 600 बनेंगे, तो 600 डिवाइड बाय 50 करेंगे तो वी कैन फाइंड द आंसर ऑप्शन बी 12 नोट्स. इफ वी हैव 12 नोट्स ऑफ रुपीस 50 वी कैन गेट द आंसर रुपीस 600. नाउ नेक्स्ट वन, 13th वन, 451 मल्टीप्लाई बाय 10. 451 मल्टीप्लाई बाय 10, सो ऑप्शन ए 4510. नाउ गो फॉर द 14th वन, हाउ मेनी एक्यूट एंगल्स इन एक्यूट एंगल ट्राइंगल. एक्यूट एंगल ट्राइंगल में सारे एंगल, तीनों के तीनों एंगल एक्यूट ही होते हैं, सो ऑप्शन सी 3. नाउ नेक्स्ट एमसीक्यू, व्हाट इज द मेजर ऑफ कंप्लीट एंगल. कंप्लीट एंगल का मेजर होता है ऑप्शन सी 360 डिग्री. ओके, नाउ 16th वन, हाउ मेनी राइट एंगल्स मेक कंप्लीट एंगल. कंप्लीट एंगल मतलब 360, और राइट एंगल होते हैं 90 डिग्री के, तो 90-90 करके कितने राइट एंगल बनाएंगे, तो 360 बनेंगे 4 राइट एंगल. ऑप्शन ए 9 4 36. ओके, राइट एंगल होते हैं 90 डिग्री के और हमें बनाने हैं 360, तो कितने होंगे, 0 0 तो पहले ही कट हो जाएगा, तो 9 4 0, सो वी कैन राइट 4 राइट एंगल. ओके, नाउ गो फॉर 17th वन, विच ट्राइंगल हैज 3 इक्वल एंगल्स एंड 3 इक्वल साइड्स. ऑफ कोर्स इक्विलेटरल ट्राइंगल इक्वल है, सो इक्विलेटरल ट्राइंगल. नाउ नेक्स्ट वन, व्हाट इज कॉल्ड द हाफ सर्कल, इट्स कॉल्ड सेमी सर्कल. सेमी सर्कल को हम हाफ सर्कल बोलते हैं, इट इज रिटन इन योर टेक्स्ट बुक. नाउ 19, व्हिच 3D शेप हैज ओनली कर्व सरफेस. उसमें सिर्फ कर्व सरफेस ही है और कोई सरफेस, फ्लैट सरफेस नहीं है या कोई एंगल नहीं है, ऐसा कौन सा 3D शेप है. सिलेंडर, नो, सिलेंडर हैज फ्लैट सरफेस, दोनों ऊपर नीचे दोनों साइड फ्लैट सरफेस होती है, तो वो आंसर नहीं आएगा. नेक्स्ट वन इज स्फीयर. यस, स्फीयर को सिर्फ कर्व सरफेस ही होता है. नाउ गो फॉर द 20, व्हिच 3D शेप हैज ऑल फेसेस आर स्क्वायर. ऑफ कोर्स इट इज क्यूब. क्यूब के सारे फेसेस स्क्वायर होते हैं. हमने नेट ऑफ क्यूब और नेट ऑफ क्यूबॉइड भी ड्रॉ की थी, उस टाइम पे भी मैंने समझाया था कि क्यूब की नॉट ड्रॉ करोगे तो सारे स्क्वायर ड्रॉ करना. नाउ नेक्स्ट वन, 21, विच इज एन ओल्ड चाइनीज पजल, इट इज टेनाग्राम. ऑप्शन बी. आई थिंक ये क्वेश्चन आपको थर्ड स्टैंडर्ड में भी आ गया होगा. नाउ गो फॉर 22, व्हाट इज कॉल्ड द फिगर इफ बोथ ऑफ इट्स हाफ्स आर सेम इन साइज एंड शेप. चेक करते हैं, क्या नेट बोलते हैं, नो, एंट्रम बोलते हैं, नो, तो इट्स कॉल्ड सिमेट्री. द आंसर इज सिमेट्री, SYMMETRY. नाउ गो फॉर नेक्स्ट क्वेश्चन, 23, विच इंस्ट्रूमेंट इज यूज टू ड्रॉ एंड मेजर एन एंगल. हमें एंगल ड्रॉ करना है और मेजर करना है, तो वी हैव टू यूज प्रोट्रैक्टर. राइट द आंसर ऑप्शन सी प्रोट्रैक्टर. नाउ नेक्स्ट इज 24, व्हाट इज द नेक्स्ट इन नंबर पैटर्न 13, 26, 39, 52.
you, it is the table of 13 and next number is option A 65. Now go for the next 25th. Complete the pattern with the correct options. Z1, देखो ABCD है वो reverse है और 1, 2, 3 है वो regular numbers है. 1, 2, 3, 4, 5 है तो 6 वाला है. Okay. Z, Y, X, W, B उसके पहले आता है U. So U 6, option B. Now 26. What is called something that happens in a repeated or regular way? कोई भी चीज रिपीट होती है या रेगुलर होती है तो इट्स कॉल्ड पैटर्न. Now next 27th number question. The next sequence is 11, 11, 11, 22, 33, 44. The next is 11 का टेबल है. It's 55. Now next is 28th question. The data is derived from the Latin word. Option C. Latin word है उससे data words दिया गया है. Now next 29. What can be represented pictorially using the pictograph or a bar graph? It's a data. Data को हम represent करते हैं. Okay? So data मैंने chapter में भी है. Now next and last MCQ of 30, 5, 10, 50. Next two terms, 15 के बाद 20 and 25. Two terms आएगी, 20 and 25. It's option D. Okay. Here we finish our first question. Hope you understand how these answers come. And go for the next question, filling the blanks. Question 2. The standard unit of capacity is the liter. The first answer is liter. L-I-T-R-E. Okay. Now go for the second one. To convert liter to milliliter, we liter से milliliter करने के लिए we have to multiply. Multiply by 1000. Now next one. Capacity of a jug is 4 liter. So it is the capacity in milliliter. जबकि capacity 4 liter है और हमें उसी की capacity milliliter में चाहिए तो 4 multiply by 1000. The answer is 4000 ml. Milliliter लिखा हुआ है, you have to write only 4000. Now next, the quantity of a liquid that a container can hold, it's called its capacity. कंटेनर में जितना मैक्सिमम हम लिक्विड भर सकते हैं उसे बोलते हैं कैपेसिटी. ओके. नाउ फिफ्थ वन. 1 hour इज इक्वल टू डैश मिनट्स 60 मिनट्स. सिक्स्थ वन. 1 week इज इक्वल टू 7 days. सेवेंथ वन. 1 day इज इक्वल टू 24 hours. एट वन. 1 year इज इक्वल टू 365 days. And 12 months. Okay. Ninth one. 1 leap year has 366 days. And 10th one. A leap year comes once in 4 years. Okay. Now go for the 11th one. 1 rupee is equal to 100 paise. We know that. Now go for the 12th. The something happens in a repeated or regular way, it is called. Abhi just MCQ mein aaya tha, it is called pattern. P-A-T-T-R-N-S, pattern. Okay. Now, go for the 13th one. A dash represent data through the rectangle. Rectangles hum draw karte the, it's bar graph. बार ग्राफ है जो रेक्टेंगल बना के डेटा को रिप्रेजेंट किया जाता है. नाउ नेक्स्ट इज इन ए बार ग्राफ द लेंथ ऑफ ईच बार रिप्रेजेंट द फ्रीक्वेंसी. वो फ्रीक्वेंसी रिप्रेजेंट करते हैं जितना फ्रीक्वेंसी. F R E Q U E N C Y फ्रीक्वेंसी.
Now next one, 15th one. The diameter of the circle divides into diameter से कितने semicircle बन गए हैं? Into two semicircle. Okay? Now 16th one. इसके questions भी आपको आएंगे one marks में या two marks में. Circle draw करना होगा, उसका diameter बताना होगा और उससे फिर आपको semicircles कितने मिलेंगे वो भी बताने होंगे. Now next. Dash is an instrument used to draw circle. देखो एमसीक्यू में आया था एंगल मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है ये प्रोटेक्टर. तो सर्कल ड्रॉ करने के लिए हमें चाहिए कंपास. COMPASS कंपास. नाउ गो फॉर द 17th वन. डायमीटर इज इक्वल टू, ये सारी फॉर्मूला है वो आपको लर्न करनी है, 2 मल्टीप्लाई बाय रेडियस. 2 मल्टीप्लाई बाय आर लिखोगे तो भी चलेगा, या तो फिर पूरा स्पेलिंग लिखोगे रेडियस तो भी चलेगा. Both are correct. Okay. Now next, dash means equal halves. Equal half मतलब कोई भी figure को equally half करने के लिए जो line draw होती है, वो symmetrical line होती है. और symmetry means equal halves. The answer is symmetry. Now next, a three-sided closed figure is called triangle. की definition है, inside होती है और वो closed होती है figure. Triangle. Now next question. To draw or measure an angle we need a. अभी MCQ में आ गया था, वही आपका आंसर प्रोट्रैक्टर. Then now 21. Perimeter of a square. Again formula comes 4 multiplied by side. क्योंकि स्क्वायर की साइड होती है चारों साइड सेम होती है, यदि हम चारों साइड का एडिशन करेंगे तो भी यही आंसर आएगा, या तो फिर वही साइड को मल्टीप्लाई बाय 4 कर सकते हैं. नाउ नेक्स्ट, पेरिमीटर ऑफ ए रेक्टेंगल 2 मल्टीप्लाई बाय ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेथ. यहाँ पे लेंथ और ब्रेथ का स्पेलिंग लिखोगे तो भी चलेगा और एल प्लस भी लिख दोगे तो भी चलेगा. एरिया ऑफ रेक्टेंगल लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ. एंड लास्ट टू फिलअप, 24 फिलअप. An angle with measure 90 degree. 90 degree के angle को क्या बोलते हैं? Yes, right angle. And last fill up. Area of square. Again formula. Side multiply by side. या तो फिर S multiply by S. Both are correct. Now here we complete our filling the blanks. Hope you understand. Now go for question 3, do as directed. इसमें 1-1 marks के questions आएंगे. अभी हम करेंगे 30 है, अभी हम 15 कर लेंगे. Okay? Let's start. Do as directed. First one is convert 24 liter to 455 milliliter into milliliter. 24 liter 455 मिलीलीटर है, उसको मिलीलीटर में कन्वर्ट करना है. तो सबसे पहले ये तो मिलीलीटर है ही, ये जो लीटर है उसको हमें कन्वर्ट करना है मिलीलीटर में. तो लीटर को मिलीलीटर में कन्वर्ट करने के लिए मल्टीप्लाई बाय 1000. 24 को मल्टीप्लाई बाय 1000 करेंगे तब वो मिलीलीटर बन जाएगा, प्लस 455 मिलीलीटर. सो हियर 24 मल्टीप्लाई बाय 1000, 24000 मिलीलीटर प्लस 455 मिलीलीटर. नाउ 24,455 मिलीलीटर. देन हियर वी फिनिश आवर फर्स्ट क्वेश्चन. नाउ गो फॉर सेकंड वन. द सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन इज सेकंड वन. कन्वर्ट 70 लीटर 145 मिलीलीटर इनटू मिलीलीटर. यू कैन डू सेम मैनर in your worksheet. Now go for third one. Third one is convert 37,676 milliliter into liter and milliliter. चलो milliliter दे दिए है, उसमें से हमको liter और milliliter दोनों find out करने हैं. We know that 1 liter is equal to 1000 milliliter, so we have to separate last 3 digit. सेपरेट कर लें हम, क्योंकि 37,000 को
थाउजेंड से यदि हम डिवाइड करें तो हमें लीटर मिल जाए। अब ये 37,000 मिले हैं, उसको थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। सो जब भी हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तब हमें लीटर मिल जाएंगे, इसलिए हमने लिखा है यहाँ लीटर। ओके, लास्ट थ्री जीरो कट, सो द आंसर इज 37 लीटर 676 मिलीलीटर। ओके, हियर वी कंप्लीट आवर थर्ड वन। फोर्थ वन सेम मैनर है, सेम टाइप है, उसमें भी मिलीलीटर दिया है 23,058 मिलीलीटर। लास्ट थ्री डिजिट अलग करेंगे और फाइनल आंसर हमें मिलेगा 23 लीटर 058 मिलीलीटर। ओके, दैट यू हैव टू डू योरसेल्फ। नाउ द फिफ्थ वन एडिशन, ऐड करना है लीटर और मिलीलीटर को। चलो लीटर और मिलीलीटर को एडिशन करते हैं, तो सिंपल लिख लेते हैं। चलो 13 लीटर 194 मिलीलीटर 36 लीटर 390 मिलीलीटर 4 लीटर मतलब 04 लिखना पड़ेगा 224 मिलीलीटर। सिंपली अरेंज करके एडिशन कर देना है, 4 प्लस 9 13 प्लस 4 17, 1 कैरी ओवर, 9 प्लस 1 10 प्लस 1 11 प्लस 2 13, 1 कैरी ओवर, 1 प्लस 1 2 प्लस 3 5 प्लस 2 7, 3 प्लस 6 9 9 प्लस 4 13, 1 कैरी ओवर, 1 प्लस 1 2 2 प्लस 3 5। द आंसर इज 53 लीटर 737 मिलीलीटर। हियर वी फिनिश द फिफ्थ वन। द सेम वे सिक्स्थ वन भी एडिशन ही है, दैट यू कैन डू। नाउ गो फॉर द सेवंथ वन, सब्ट्रैक्ट 13 लीटर 261 मिलीलीटर फ्रॉम 83 लीटर 837 मिलीलीटर। सब्ट्रैक्शन है, 83 लीटर में से 13 लीटर माइनस करने हैं। चलो अरेंज कर दिया, अब सब्ट्रैक्शन स्टार्ट करते हैं। 7 माइनस 1 6, 3 माइनस 6 नॉट पॉसिबल, 3 कट 3 13, यहाँ का 4 आया आगे वाले नंबर से, सो 8 कट 7, 13 माइनस 6 7, 7 माइनस 2 5, 3 माइनस 3 0, 8 माइनस 1 7। द आंसर इज 70 लीटर 576 मिलीलीटर। ओके, द सेम वे 8 वन ऑल्सो फ्रॉम, इट इज ऑल्सो रिलेटेड टू सब्ट्रैक्शन, 37 लीटर 459 मिलीलीटर फ्र�म 99 लीटर 409 मिलीलीटर, यू कैन डू योर सेल्फ। नाउ चैप्टर नंबर 4 है, टाइम के रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है। इफ यू हैव लर्न द रिलेशन बिटवीन डेज एंड आवर्स, आवर्स एंड मिनट्स, सो यू कैन फाइंड इजीली। नाउ गो फॉर द 9th वन, फाइंड द मिनट्स इन 5 आवर्स। We have 5 hours and we have to find the minutes. We know that 1 hour is equal to 60 minutes. So, 5 hours is equal to 60 multiplied by 5 minutes. Here, 6 ka table aata hai, 5 ka table aata hai. 6 5 are 30. और 6 के ऊपर 0 है तो 1 0 और लिख दो, तो वी हैव आंसर 300 मिनट्स। नाउ गो फॉर द 10th वन, फाइंड आवर्स इन 10 डेज। वी हैव 10 डेज एंड वी हैव टू फाइंड इट्स आवर्स। सो 1 डे इज इक्वल टू, आवर्स कितने होते हैं 24 आवर्स, सो 10 डेज इज इक्वल टू 10 मल्टीप्लाई बाई 24, या तो फिर आप 24 मल्टीप्लाई 20 लिख सकते हो आवर्स। 24 मल्टीप्लाई बाई 10, 240 आवर्स। ओके, हियर वी फिनिश आवर। नाउ गो फॉर द 11th वन, फाइंड द नंबर ऑफ डेज इन 6 इयर्स। 1 ईयर इज इक्वल टू 6 इयर्स के डेज फाइंड करने हैं, तो सबसे पहले लिखते हैं 6 इयर्स, डन। 1 ईयर इज इक्वल टू 365 डेज, सो वी हैव टू फाइंड 6 इयर्स
days. Then multiply the place 6 5 are 30. 3 carry over 6 6 are 36 plus 3 39. 3 carry over 6 3 are 18 plus 3 21. 2190 days. Now go for the 12th one. 12th one is find weeks in 9 years. 9 years ke weeks find out kar rahe hai. 1 year is equal to 52 weeks. So 9 years is equal to 52 multiplied by 9 weeks. 52 सप्ताह होते हैं. चलो 9 टू जा 18, 1 कैरी ओवर 9 फाइव जा 45 प्लस 1 46 वीक्स. नाउ गो फॉर 13 मंथ. फाइंड द टोटल मंथ्स ऑफ 12 इयर्स. 12 इयर्स के मंथ्स चाहिए. सो 1 ईयर इज इक्वल टू 12 months. So 12 years is equal to 12 multiplied by 12 months. 12 multiplied by 12. यदि हम multiply करेंगे तो हमें answer मिलेगा 144. Months. You can do multiplication in your rough work. Okay. Then here 13th one complete. Now go for the 14th one. Write time using AM or PM. Chalo first one usme half past 12 in the afternoon. Afternoon matlab PM or half past matlab 12:30 PM. Then now second one 8:55 in the morning. 8:55 दे दिया है. morning के लिए AM है या PM वो ही सोचना है. तो morning है AM. now go for the third one 4:24 in the evening. 4:24 in the evening. evening मतलब PM. यहाँ पे 24 के बजाय 25 हो तो 25. okay. Now go for the fourth one. Quarter past 2. Quarter past 2 मतलब 2 o'clock हो चुके हैं. Past मतलब 2 o'clock हो चुके. Quarter मतलब 15 minutes हो चुकी है ऊपर. 2:15 at night. Night का time मतलब AM. Anti meridian. चलो. Now next fifth one. Quarter to 6. क्वार्टर टू 6 मतलब अभी 6 o'clock होने में 15 मिनट्स बाकी है. सो 5 o'clock 45 मिनट्स हुए होंगे. इन द इवनिंग. इवनिंग का टाइम है सो वी कैन राइट PM. ओके. नाउ नेक्स्ट 15th वन कन्वर्ट इनटू पैसे. दो लिए है एक करवा रही हूँ. 15th का फर्स्ट रुपीज 223.57 इसको हमें पैसे में कन्वर्ट करना है. वी नो दैट रुपीज 223 ये आगे वाला है वो रुपीज है और ये पॉइंट के पीछे वाले हैं वो पैसे हैं. ओके. अब ये जो रुपीज है उसको पैसे में कन्वर्ट करना हो तो मल्टीप्लाई बाय 100. सो वी कैन राइट 223 मल्टीप्लाई बाय 100 व्हेन वी मल्टीप्लाई सबमिटेड इनटू पैसे. पैसे का सिर्फ पी लिखोगे तो नहीं चलेगा. दोनों का मल्टीप्लीकेशन करेंगे 223 वन साइड 223 100 के दो जीरो राइट हैंड साइड प्लस पैसे इज इक्वल टू ये दोनों का एडिशन करेंगे तो आंसर मिलेगा 223.57 मतलब 22,357 पैसे. नाउ गो फॉर द 16th वन. हियर कन्वर्ट इन टू रुपीज एंड पैसे. इसका 15 का टोटली ऑपोजिट है. इसमें रुपीज और पैसे में कन्वर्ट करना है.
उसमें भी एक कर रहे हैं 24,038 पैसे। यदि हम इसको दो पार्ट्स में अलग करते हैं तो लास्ट टू डिजिट अलग करेंगे, उसके बदले जीरो लिखेंगे 38, ओके 38 पैसे बन जाएंगे। इसको डिवाइड बाय 100 करना पड़ेगा, सो डिवाइड बाय 100, इसमें से पैसे में मल्टीप्लाई करते हैं, मल्टीप्लाई में 100 होता है, पैसे से रुपीस में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइड बाय 100 प्लस 38 पैसे। अब इसको रुपीस में कन्वर्ट करेंगे तो 240 रुपीस 38 पैसे। हियर वी कंप्लीट आवर 16 का सेकंड वन है कन्वर्ट 1209 पैसे इंटू रुपीज एंड पैसे, लास्ट टू डिजिट अलग करके इसी मैनर से, इसी स्टाइल से, इसी मेथड से आप सेकंड वन कर सकते हो। गो फॉर द 17th वन। इसमें एडिशन दिया है, ऐड करना है रुपीज 217.41 एंड रुपीज 335.48। सो लेट्स ऐड, पॉइंट के नीचे ही पॉइंट रखना है, वो मत भूलना। 8 प्लस 1 9, 3 प्लस 4 7, पॉइंट 7 प्लस 5 12, 1 कैरी ओवर, 1 प्लस 1 2, 2 प्लस 3 5 एंड 2 प्लस 3 5 अगेन। द आंसर इज रुपीज 552.79। सेम वे 18th वन भी एडिशन है, दैट यू कैन डू। नाउ गो फॉर द 19th वन। सबट्रैक्ट रुपीज 227.56 फ्रॉम रुपीज 579.86। 579.86 में से रुपीज 227.56 माइनस कर रहे हैं। लेट्स सबट्रैक्ट 6 माइनस 6 0, 8 माइनस 5 3, 9 माइनस 7 2, 7 माइनus 2 5, 5 माइनस 2 3। द आंसर इज रुपीज 352.30। सेम वे द 20th वन, यू हैव टू सबट्रैक्ट रुपीज 500.50 फ्रॉम रुपीज 2022.90। तो यू कैन डू। आज हम 20 क्वेश्चन तक ही रखते हैं, फिर 21 से जो बाकी के क्वेश्चन है 30 तक ज्योमेट्री रिलेटेड, वो और क्वेश्चन नंबर 4 वो दोनों नेक्स्ट वीक नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। सो योर होमवर्क इज कंप्लीट क्वेश्चन 1, क्वेश्चन 2 एंड क्वेश्चन 3 में 1, 2, 20 इन योर प्रैक्टिस वर्कशीट। ओके, इतना आपको कंप्लीट करना है। होप यू अंडरस्टैंड हाउ द आंसर्स आर कम। ओके, बाय एवरीवन।